रंगों का त्योहार यानी कि होली। हर साल ये त्योहार मौका लाता है अपने सभी बैर मिटाकर रिश्तों को नए सिरे से शुरू करने का, रंग लगाकर अपनी खुशी जाहिर करने का। आज भी याद है वो दिन जब मम्मी हमारे बालों में भर भर कर तेल लगाया करती थी ताकि बालों को रंगों से नुकसान न पहुँचे। सभी बच्चे रात से होली की तैयारियों में लग जाते थे, लेकिन आज के समय में कहीं न कहीं होली के रंग फीके पड़ते नजर आ रहे हैं। और ये सिर्फ आम लोगों में ही नहीं है बल्कि बॉलीवुड में भी ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है। पहले होली आते ही जैसे आम आदमी के जीवन में मानो जैसे बहार आ जाती थी, ठीक वैसे ही बॉलीवुड के सितारों पर भी मस्ती का रंग छा जाता था कि आप सोच भी नहीं सकते। फिल्मी सितारों का होली का अपना एक अलग इतिहास है। इस बार भी होली के मौके पर सितारे होली खेलेंगे, लेकिन इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बॉलीवुड की उस होली के बारे में जो सितारे मनाया करते थे। बॉलीवुड में राज कपूर की होली आज भले ही इतिहास हो लेकिन ऐतिहासिक रही है। सिर्फ फिल्मों में ही नहीं, असल जिंदगी में भी होली फिल्म वालों के लिए ही ऐसा त्योहार रहा है जब वो अपना स्टारडम छोड़कर हर रंग में रंग जाते थे। एक जमाना था जब बॉलीवुड में होली का मतलब राज कपूर के आरके स्टूडियो की होली होती थी। राज कपूर के पिता पृथ्वीराज कपूर शुरू में अपने थिएटर के लोगों के संग होली मनाते थे, जिसे राज कपूर ने फेमस बना दिया। साल 1952 से ही आरके स्टूडियो में जमकर होली होती थी। एक बड़े टैंक में रंग और दूसरे में भंग तैयार किए जाते थे। बताते हैं कि हर आने वाले का पहला स्वागत रंग भरे टैंक में डुबकी लगवा कर किया जाता था। जो ज्यादा नानुकुल करता उसे जबरदस्ती उठाकर टैंक में पटक दिया जाता। कहते हैं एक बार बैजयंती माला बाली ने आरके स्टूडियो आकर भी होली खेलने की आनाकानी की तो उन्हें उस रंग भरे टैंक में 7 बार डुबकियां लगवा दी गई। रंगों के साथ जमकर गीत संगीत और हंसी ठिठोली भी चलती। शंकर जयकिशन जैसे बड़े संगीतकार होली गीतों की महफिल जमाते और मशहूर नृत्यांगना सितारा देवी और बैजयंती माला बाली का अपने क्लासिकल डांस का हुनर दिखता। मुंह में सिगरेट दबाकर राज कपूर जब ढोलक पर थाप देना शुरू करते तो नजारा देखते ही बनता था। 70 के दशक की शुरुआत में फिल्में पिटने के कारण आरके स्टूडियो की होली फीकी हो गई, लेकिन बॉबी के हिट होते ही कपूर फिर फॉर्म में आ गए। राज कपूर की बीमारी और निधन के साथ इस होली का रंग फीका पड़ता गया और बाद में आरके की मशहूर होली ही बंद हो गई। राज कपूर के बाद होली का मजमा अमिताभ बच्चन की प्रतीक्षा में भी लगने लगा था। घर के गार्डन में हर दौर के सितारे मौजूद रहते और खूब होली खेली जाती। छोरा गंगा किनारे वाला पूरे रंग में होता। रंग बरसे गूंजे बिना प्रतीक्षा की होली पूरी नहीं होती थी, लेकिन अमिताभ बच्चन की होली की परंपरा पिता के निधन के बाद से खत्म हो गई। सुभाष घई भी किसी समय अपने मड आइलैंड के बगले में सितारों के साथ जमकर होली मनाते थे, लेकिन अब वो दौर भी खत्म हो गया। इसी दौर में यश चोपड़ा की यशराज स्टूडियो की होली भी बहुत फेमस हुई, लेकिन मुंबई में अब फिल्मी सितारे सिर्फ अपने कारोबारियों के साथ ही होली खेलते हैं। शबाना आजमी और जावेद अख्तर की होली हाल ही के वर्षों में काफी फेमस रही है। टीवी की क्वीन एकता कपूर भी हर साल धूमधाम के साथ होली मनाती हैं। वो एक पार्टी का आयोजन हर साल करती हैं, जिसमें टेलीविजन के साथ साथ कई फिल्मी सितारे शामिल होते हैं। लेकिन समय के साथ साथ होली का रंग अब फीका पड़ता जा रहा है, लेकिन जरूरत है इन रंगों में फिर से जान डालने की। तो इस साल की होली बेफिक्र होकर खेलिए और अपनी बचपन की सभी यादें ताज़ा कीजिए और जोर से बोलिए, बुरा न मानो होली है। डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड कमेंट।